एक्सेस पे चलते हैं। ये इसका ये जो 20 के लिए क्या है ये? ये पीएलए एक मटेरियल प्लास्टिक का एक कॉम्पोजिट का पॉलीलैक्टिक एसिड करके है, जिसमें ये स्टील होता है और एक एबीएस हो जाता है। पीएलए डिपेंड करता है आपको स्टील पे स्ट्रक्चर चाहिए कितनी स्ट्रेंथ चाहिए, तो उसके हिसाब से अलग मटेरियल का डिपेंडिंग ऑन योर हेड। ये अपन को मतलब ड्राइंग ड्रॉ करना पड़ेगा। जैसे कैड का मॉडल बनाते CAD का, हैं जो है ना, हाँ। कैड सॉफ्टवेयर से हाँ। उसमें मॉडल क्रिएट करते हैं एंड देन उसको इंस्ट्रूमेंट करते हैं जो ऑटोमेटिक उसका बॉडी प्रिंट। ऑटोमेटिकली। मतलब एक बार ये जैसे एंडर प्रिंटर है, जैसे डिफरेंट टाइप के ये भी क्या print हो रहा है? प्रिंटर होंगे, उनके लिए भी कंपेटेबल एक सॉफ्टवेयर रहेगा वो उस मॉडल को कन्वर्ट करेगा एक एचटीएमएल फाइल में, मतलब उसकी लेयर बाय लेयर फाइल बनाएगा जो है वो उस चीज़ में, और बाद में हम या तो ये में डायरेक्ट डाल सकते हैं या एसडी कार्ड के थ्रू तो लेयर बाय लेयर उसमें एचटीएमएल फाइल को प्रिंट कर सकते हैं। आपका वो बोले कि ड्रोन में ड्रोन के वहाँ पे भी बॉडी मतलब ये पीएलए से बनाया था मटेरियल से। हाँ हाँ। आप